हेलो फ्रेंड, मैं हूं डॉक्टर जाहिद अली और आप देख रहे हैं डॉक्टर अली लोक सेवा यूट्यूब चैनल से। आज हमारे बीच में एक पेशेंट है जो गिरने की वजह से उनका बॉडी डिसबैलेंस हो गई हुई है और काफ़ी दिन से उनको पेन है, चलने में लड़खड़ाहट है, एक पैर ऊपर एक पैर नीचे हो गया। तो आज उनका हम फर्स्ट सेशन करने जा रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारे साथ में निखिल सर भी है। ये टेल्ड है, इसका पेल्विक जो है ना टेल्ड है। लंबर में थोड़ा दिक्कत है, एक्सरे दिखाना चाहूँगा। एक्सरे ये जो उसकी आज फर्स्ट सेक्शन करेंगे। आज फर्स्ट सेटिंग करेंगे। और थोड़ा इनका जो है ह्यूमरस बोन जो है वो भी टेल्ड हो चुका है, डिसलोकेट है, जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें। हाँ, डिसलोकेट है। हाँ, क्या प्रॉब्लम है आपको? कमर में पेन हो रहा है क्या? कितना टाइम होगा गिर के? आप 7-8 महीने हो गए। डॉर्सल का कर्वेंचर है इसमें, कर्व बढ़ चुका है और लंबर थोड़ा टेल्ड है। ये लंबर में काफ़ी टेढ़ापन है और स्पेसेस भी थोड़ा कम हो गया है। डिजनरेशन चेंजेस आ रहे हैं। डिजनरेशन चेंजेस है और ऑस्टिफाइड थोड़ा बना हुआ है। इसकी वजह से इनकी टांगों में भी दर्द आ रहा है और बैक पेन में भी प्रॉब्लम है थोड़ा। तो आज अपन इनको कैरोप्रैक्टिस ट्रीटमेंट दे देंगे। कैरोप्रैक्टिस ट्रीटमेंट आज देंगे और देखते हैं इनका पेन कितना कम होता है। तो सांस खींचो, अंदर छोड़ो, लो श्वास, छोड़ो, सांस खींचो, अंदर छोड़ो, लो श्वास, छोड़ो। स्पाइन को मैनिपुलेशन करेंगे थोड़ा। स्टिफनेस काफ़ी है इनको, बहुत ज़्यादा हो रही है मसल्स में। सांस खींचो, अंदर छोड़ो, लो श्वास, छोड़ो। सांस खींचो, अंदर छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, थोड़ा ऊपर डाल दो। पैर उठाओ, ये पैर उठाओ। बॉडी को लूज छोड़ो, कुछ नहीं, ढीला छोड़ो आंग। उधर वाला ऊपर उठाओ थोड़ा। सांस खींचो, अंदर आंग ढीला छोड़ो। यहाँ पे ज़्यादा स्टीपनेस है क्योंकि यहाँ का जो कर्व है आप देख सकते हैं, ये कर्वेंचर ऐसा हुआ है। इसकी वजह से इधर की मसल जो है वो पॉजम हो रखी है। यहाँ से ऐसे कर्व जाते हुए
यहाँ से थोड़ा टिल्ड हो के स्ट्रेट हो रखा है, इसके कारण से इसके पैरों में भी दर्द आ रहा है और बैक चलने में दिक्कत आ चलने रही में भी दिक्कत आ रही है। तो पेशेंट के साथ दिक्कत ये हो रही है कि टैबलेट खा खा के परेशान है। अलाइनमेंट बॉडी का पूरा डिसबैलेंस हो रहा है।